सो हेलो गाइस, सो वेलकम टू आवर चैनल। तो आपको पता है जॉय क्या लाया है? मैं अभी पहले जॉय दिखा, किंडर जॉय। ये देखो किंडर जॉय। अभी आप देख सकते हैं। हाँ, चलो पहले हम जॉय की खोलते हैं। सो गाइस आप देख सकते। ओह यार, जॉय गिर क्यों गया? सो ये है किंडर जॉय और अब हम इसको खोलेंगे। ये जॉय की है। ओह गाइस, ये ऐसे निकल गई है। तो अब हम निकालेंगे इसका स्पून। ये अनबॉक्सिंग वीडियो है, लेकिन बहुत सभी नहीं खाई होगी। गाइस की चॉकलेट की हालत ये लगी हुई है। ये ना जल्दी से खा। दिखाओ जॉय कैसे खाएगा। चल बस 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 और अब ले स्पून और खा। फिर टॉय हम गाइस बाद में दिखाएंगे, ठीक है ना गाइस? फिर टॉय ये मेरी है। सो अब हम खोलते हैं, इसको खोलेंगे। ओ बस मेरे साथ तो कोई दिक्कत नहीं हुई है। मुझे फीलिंग होती है कि जो है, ठीक है ना गाइस? और चॉकलेट अब मेरी देखते हैं। तो गाइस मेरी ऐसे की है, कम से कम काउस रिच मिल्क, ये ना। अब खोलते हैं गाइस टॉय, ठीक है? जॉय टॉय खोलें? मैं देखो, ठीक है टॉय खोलते हैं गाइस। ये देखो जॉय की। सो गाइस हम ये है जॉय का टॉय। ये टॉय जो है ना, ये जॉय का है, ठीक है ना? खोल के देखते हैं क्या दिखता है। गेस करो गाइस क्या निकलेगा, क्या निकलेगा? मुझे तो लग रहा है वो एप्पल डू वाले कौन से रुपये। ओ वाह, ये निकला है फ्रॉग। आप देखोगे ना, ये अभी ना मैं इसका पेपर देखता हूँ गाइस। अभी देखते हैं, ये एप्पल डू वाला निकला है। मेरी सोच गाइस बिल्कुल सही थी। जिस तरीके का टॉय मिलेगा एप्पल डू वाला है। और अब हम खोलेंगे। चल जाए, अब तो तू खा, अब तू खा तेरा टॉय। अरे क्रोकोडाइल है शायद से, फ्रॉग नहीं क्रोकोडाइल है। ले पकड़। तो गाइस अब मेरा क्या खोलने का टाइम है। क्या निकलेगा अब इसमें? क्या निकलेगा? तो खुल रहा है यार, खुल जाओ। वाह मेरा चीज, मेरा आया है चीज। चीज पॉ पेट्रोल का चीज। जब मेरे को चीज आया है पॉ पेट्रोल का। मेरे को तो चीज आ गया। मेरा तो अच्छा टॉय है। हम दोनों का अच्छा टॉय है। मेरा भी एप्पल डू भाई, वाह ये एप्पल डू में भी है। वाह गाइस देखो, चीज चीज मिला मुझे, चीज। और जॉय का दिखाओ, देखोगे ना तो ये देखो, आप गेस करके बताओ। और मेरा टॉय और जॉय का टॉय दिखाएंगे हम आपको। सो गाइस ये टॉय है जो मेरा और ये टॉय है जॉय का। गेस करके बताओ कौन सा टॉय ज्यादा अच्छा है। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, बाय।